पहलवान आज बहुत सारा काम करना है। चलो फटाफट, पहले गेहूं 3 ट्रॉली गेहूं बोरी में पैक करके चक्की में पीसना है। इसके बाद उसको घर पहुंचाना है। चलो जल्दी से, आज पहलवान थक जाएगा काम करते करते। यार गेहूं को ऊपर चढ़ा दी, रुको रुको रुको। अब थोड़ा सा पीछे करो, आगे। अरे निकालो यार इसको, बाहर निकालो, बाहर। नहीं निकल पाएगा। अब एक बार और प्रयास करो, शायद बाहर आ जाए। ये जो पहिया है तुम्हारा, इंजन का पहिया पूरा फंस गया है, और ये वाला पहिया ट्रॉली का नहीं फंसा है, निकल सकता है। चलो तो लोडिंग ट्रॉली नहीं निकल जाएगा। चलो रेडी, निकल रहा है, निकल रहा है। ओ नो, लगता है नहीं निकल पाएगा। नहीं निकलेगा। चलो इसको अपने हाथों से हटाओ। चलो नीचे उतरो और यहाँ पास सफाई करो। ओके, साफ हो गया। अच्छा, तो हमारा पहलवान साफ कर दिया है। देखो पहिए के जो बगल में गेहूं फंस गया था, इसकी वजह से ट्रैक्टर फंस गया था। तो अब स्टार्ट करके ट्राई करते हैं। चलो बेटा आगे बढ़ो। चलो बाहर करो ट्रैक्टर को। आ गया बाहर, निकल गया ट्रैक्टर हमारा। चलो अपना फंसाना वहीं पास, फिर लेकर के खड़ा करो। हमें थोड़ा चक्की तक पहुंचाना है, पहले बोरी में पैक करना है। बस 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 बस, फिर फंस जाएगा, उधर मत जाओ। चलो नीचे उतरो और ट्रॉली में लोडिंग करो। बोरी तो नहीं लाए हो, चलो ट्रॉली में ही लेके चलते हैं, फिर बोरी में चेंज कर देंगे। चलो लोडिंग करो, बैठे बैठे। बढ़िया वहीं पास बैठे रहो, हाथों से पकड़ पकड़ के मुट्ठी में भर भर के फेंक दो। हमारे पास सामान कुछ नहीं है। चलो लोडिंग करो। लोडिंग हो गया है पहलवान जी। आप चलो ड्राइवरिंग में आ जाओ, आओ आगे। बैठो जल्दी। ये बैठ गया है, अब ले करके सीधा चलो। चलो यहाँ से इधर आओ। बस बस बस। अब पीहू लोग इसे बोरी में पैक करके चक्की ले जाएंगे। ये डंप कर दिया। अब दोबारा एक बार और जाना था। चलो एक बार और चलो, बैक मत करो, कर लो, हो गया। चलो जाने दो। बस थोड़ा बैक करो पीछे साइड। बस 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 बस। अब इसे लोडिंग करते हैं। पूरा लोडिंग हो गया। चलो अब आप ड्राइवर ऐसे पैक कर लो धीरे धीरे से। हाँ
जाने दो थोड़ा और, बस बस बस। अब आप अपने जगह में वहाँ पास खड़े हो जाओ, जाओ, बस बस बस। अब चलते हैं पीहू लोगों के पास। ये लोग यार सो करके उठे, इनका आँख फूला फूला मेरे को दिख रहा है। क्यों पीहू, क्या रखे उसमें? जामुन खाए थे उसमें रख के। तुम क्या पी रहे हो? ये क्या है यार बोतल में? स्प्राइट। ओ, ये तो स्प्राइट मार रहा है। चलो एक गेहूं को पैक करना है बोरी में और चक्की ले जाना, ठीक है, ट्रैक्टर में लोडिंग करके। ओके।